नाक का बार बार बंद होना, लगातार छींक आना, सिर भारी रहना और एसी में बैठते ही ठंड लगना, ये एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या नेजल सेंसिटिविटी के कॉमन सिम्टम्स हो सकते हैं। कई लोग इसे नॉर्मल समझकर इग्नोर कर देते हैं, लेकिन टाइम पर ध्यान ना देने से प्रॉब्लम बढ़ भी सकती है। अगर आपको भी ये सिम्टम्स बार बार फील होते हैं तो स्पेशलिस्ट से चेकअप जरूर करवाएं।